खांसी से छुटकारा पाने के लिए यदि खांसी आपकी नहीं जा रही है, कुछ भी प्रयत्न कर रहे हैं, सिरप पी रहे हैं और सारी दवाइयां कर रहे हैं, नहीं जा रही है, तो घरेलू नुस्खे में आप काली मिर्च लें, उसे पीस डालें। अब ऐसा थोड़ा सा पीस डालें इसको। पीसने के बाद इसमें थोड़ा सा ये शहद है, 1 चम्मच शहद लेते हैं। शहद हो गया। इसको हम एक बर्तन में रख लेते हैं। फिर काली मिर्च, ये काली मिर्च आधा चम्मच लेंगे, ये लगभग आधा चम्मच होगा। इसको खूब मिक्स करेंगे। शहद और ले सकते हैं थोड़ा सा। अब इसको हम मिक्स करेंगे जब तक पूरी तरह मिक्स ना हो जाए। अब शहद और काली मिर्च मिक्स हो गई। इसी प्रकार हाथ पे ले लीजिए और चाट डालिए। तो पहले लेना है आपको थोड़ी सी काली मिर्च, उसके बाद लेना है आपको शहद। 2 चम्मच शहद लें तो 1 चम्मच काली मिर्च लें, किसी भी काली मिर्च को पीस लें। उसके बाद इस प्रकार से आप मिला लें। मिलाने के बाद आप इसे चाट लें। ऐसा करने से आपको 2-3 दिन में पूरी तरह से खांसी समाप्त हो जाएगी। धन्यवाद।